तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक इन्फॉर्मेशन वीडियो पे। तो जैसा कि आप लोग को बता दें, आज का इन्फॉर्मेशन जो है एसएससी सीएचएसएल का है। एसएससी सीएचएसएल का जो स्किल टेस्ट है वो आउट हो चुका है। तो इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे कि कितना कट ऑफ है, कितना स्टूडेंट इसमें सिलेक्शन हुए हैं, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन रखिएगा, जिससे कोई भी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आप लोग को एग्ज़ाम बताया गया कि कब से कब हुआ था, लेकिन उससे पहले आपका जो है इम्पोर्टेंट, वो आपका जो है स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट है वो लिस्ट 1 और लिस्ट 2 में है। तो दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे देंगे, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कीजिएगा। ठीक है, और अपना रोल नंबर को ऊपर में सर्च कर लीजिएगा, जैसा कि हर वीडियो में आपको बताए हैं। यहाँ पे जो है टोटल कैंडिडेट जो है 11,297 कैंडिडेट जो है इसमें सिलेक्शन हुए हैं। और तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कट ऑफ परसेंटेज, सभी कैटेगरी का अलग अलग परसेंटेज है, कौन सा कैटेगरी में कितना स्टूडेंट अवेलेबल हुए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, नंबर ऑफ कैंडिडेट अवेलेबल। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट है, यहाँ पे भी आप लोग का जो कैटेगरी दिया हुआ है सभी में कितना परसेंटेज आना चाहिए, कट ऑफ परसेंट सभी कुछ दिया हुआ है अच्छे तरीके से। इसमें कैंडिडेट जो आपको बताया कि कौन सा कैंडिडेट है सभी में इसमें इंक्लूड है। यहाँ पे भी देख सकते हैं 11,297 कैंडिडेट जो है सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, उसके बाद आते हैं, यहाँ पे आप लोग को बताया गया है जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है अवेलेबल जो है आप लोग को अपडेट मिल जाएगा। ठीक है, तो बेल आइकन को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिएगा, तो आप लोग को जब भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एडमिट कार्ड आउट होगा तो हम आप लोग को बता देंगे। ठीक है, डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज ऑफ द कैंडिडेट इन DEST टाइपिंग टेस्ट विल बी अपलोड ऑन द वेबसाइट ऑफ द कमीशन शॉर्टली। तो आप लोग का जो है वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगा कोई भी परसेंटेज में एरर हो तो। ठीक है, तो और उसके बाद इसी तरह का इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे मिलता रहता है, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपकी इच्छा। मिलते हैं फिर के नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेशन में। और अगर आपको इस वीडियो से कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। टेक केयर, जय हिंद।